तो गाइस एनएस आ गई हाथ में भाई, बहुत गंदी भागती है भाई ये। भाई इसके हाथ में बुलेट हो चाहे कुछ भी हो, ओ भाई हर एक आईटीओ में हर एक जगह जाम लगता है, हर एक जगह रेड लाइट। आरपीएम देखो, आरपीएम देखो कैसे बढ़ रहा है। बुलेट को रैप कर रहा है। मारूंगा भाई, ऐसा मारूंगा ना रैप्टे, ऐसा रैप्टे बरसाऊंगा ना। उसे देख, क्या? हाँ मैं इस कोने में, तू उस कोने में। मैं कह रहा हूँ रुक जा, यहाँ रुक जा, मैं तेरी वीडियो बना रहा हूँ आगे जाके। अच्छा आगे जा रहा हूँ, आगे जाके रुकूंगा, ठीक है? 15 सेकंड बाद आई तो। भाई ये बाइक तो बहुत मस्त है भाई, कसम से ये बाइक मस्त है भाई। एनएस सिंपल सी बात बताता हूँ, मेरे को ना पहले स्पीड का इतना शौक नहीं था कि इतनी स्पीड में मैं निकालूंगा कभी बाइक को, तो इस वजह से मैंने बुलेट ली थी कि बाहर पहाड़ों पे जाऊंगा, तो इसलिए मैंने बुलेट ली थी कि पहाड़ों में बुलेट बहुत अच्छी चलती है भाई, एकदम सेक्सी, तो इस वजह से मैंने बुलेट को प्रेफर किया था। लेकिन जब से हाथ में बाइक आई है ना भाई, तब से सच बता रहा हूँ, ऐसा स्पीड का चस्का लगाया ना, ऐसा स्पीड का चस्का लगाया। ऋषि बोलता है कि भाई मैंने तेरे को बोला था ना बुलेट लेने को,
भाई अब मैं पता रिग्रेट नहीं करता, काश मेरे पास एक स्पोर्ट्स बाइक होती। ये मेरी बुलेट तो बहुत प्यारी चलती है, ऐसे तो है भाई, बहुत प्यारी चलती है मेरी बुलेट, ठीक है, मैं उसको ऐसे चलाता हूँ। लेकिन भाई NS की कोई मुकाबला नहीं कर सकता, बुलेट भी नहीं कर सकती, सिंपल सी जो बात है वो बात है। लेकिन भाई सेक्सी चलती है भाई ये भी NS। लो फ्यूल दिखा रहा है, जबकि अभी उसने फ्यूल भरवाया है, वो मेरी वीडियो बनाने के लिए आगे गया है। चलते हैं हम भी आगे। ऐसा लगा कि क्या अलग से डालूंगा। है ना, उसको शॉर्ट में बना के डाल देंगे। सॉन्ग लगा देंगे, मैं नहीं सुधरना, मैं नहीं सुधरना है। ये है भाई हमारा एरिया, इतना जाम लगता है ना, ऐसा लगता है जैसे आधी दिल्ली तो यहीं बच गई है। हैप्पी न्यू ईयर। अरे हाँ हेलो, चल ठीक है। लगाता है गाड़ी भाई, RPM जाता है उसका वैसे भाई, तुम हैं? RPM आई जा रहा है भाई, हाई तो जाएगा ही ना RPM। ओ अच्छा, उसकी बात कर रहा है। चल ठीक है, आराम से जियो, फिर मिलते हैं फिर हैं दिन में। हाँ आज हैं? आज जैसा
तो गाइस ऋषि भी अपने घर के लिए निकल चुका है, थोड़ी देर में घर पहुंच जाएगा और हम भी घर पहुंच चुके हैं। तो गाइस बताना राइड कैसी लगी आप लोगों को कमेंट सेक्शन में। और भाई आज की वीडियो यहीं पे एंड करते हैं भाई, मैं भी थक गया, थोड़ी देर रेस्ट करूंगा और उसके बाद पता नहीं आज का दिन कैसा जाएगा कैसा नहीं, तो जो भी रहेगा आपको व्लॉग में पता लगेगा अगले। तो आज की वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी, अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, कमेंट करना और चैनल को सब्सक्राइब करना भाई अगर वीडियो पसंद आई हो तो। टाटा बाय बाय, जय भोले।